Hello everyone, welcome to Tathastu and a very welcome to our daily editorial and news analysis which is being presented by me. My name is Khushbu. Let's get started with today's analysis. First of all, we will check out the table of contents, the topics which we are going to cover in today's analysis. These are the topics. The very first one is the tantalum. Tantalum se related jo news hai wo kuch din pehle aaya tha, but I am covering now. So, वैसे तो बासी नहीं हुआ है. It is really very important topic when it comes to the prelims. Okay, and GS paper 3. Next is the 5 trillion economy. Here GS paper 1 and 3 will be there because the economy plus the societal thing they have linked. दोनों ही economy and society जो चीज है वो एक तरीके से link कर रहे हैं यहाँ पे economy and all. Right, so that is what we are going to cover. Next comes the governor with no veto power. फिर से गवर्नर का टॉपिक आया है तो गवर्नर के पास वीटो पावर नहीं है. सो दिस इज व्हाट द सुप्रीम कोर्ट इज सेइंग. सो वी विल बी कवरिंग दिस थिंग. हमारा ये जीएस पेपर 2 हो गया प्लस ऑब्वियसली द प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव. नेक्स्ट एंड द लास्ट वन इज द डब्ल्यूएचओ हैज एक्चुअली कम अप विद सम काइंड ऑफ थिंग रिलेटेड टू चाइना. सो दैट ऑल्सो वी विल बी कवरिंग. जीएस पेपर 2 एंड 3 बोथ इन्वॉल्व इन दिस थिंग. सो लेट्स गेट स्टार्टेड. बट बिफोर दैट अ लिटिल बिट ऑफ इन्फॉर्मेशन. एंड द इन्फॉर्मेशन इज दैट pre-sure, in order to be very much sure related to your pre, that you will be clearing your pre. So for that, do not forget to join this thing. Herein, you will be provided with the complete detailed syllabus. And ye jo syllabus hai, usi se hi related to questions will also be there with the detailed explanation also. Okay? So that is what it is related to. It is available in both offline and online mode. Isse related, kisi bhi tarike ke queries hai, whatever queries you have, you can call me this particular number. English medium is going to start from 27th of November, that is the coming Monday. And Hindi madhyam mein jo hai ye 5 December se shuru ho raha hai. Iske alawa hamare aur bhi courses hain, jaise ki CSET paper 2 ka foundation course ho gaya, GS ka foundation course ho gaya, and the evening batch is also going to be started very soon. Sure. So let's get started with the very first topic, and the topic is related to the governor. सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि गवर्नर के पास कोई भी वीटो पावर जो है वो नहीं है. गवर्नर को लेकर के काफी टाइम से बहुत ज्यादा जो है यू नो इट हैज एक्चुअली बिकम रियली वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक. सो प्लीज डू नॉट फॉरगेट टू कवर दिस थिंग. इसको जरूर कवर करिएगा अपने प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से. एंड एज आई टोल्ड यू यहाँ पे इसके साथ साथ जो है आपको प्रेसिडेंट भी कवर करना पड़ेगा. एंड प्रेसिडेंट के साथ साथ सीएम भी कवर जरूर कर लीजिएगा. ओके, डू कवर दैट ऑल्सो बिकॉज चीफ मिनिस्टर इज ऑल्सो इन्वॉल्व इन दिस थिंग. राइट, तो गवर्नर जो है वो बिल वापस नहीं कर रहे, अपने पास रख ले रहे हैं, कोई किसी तरह का कोई भी मतलब अपडेट नहीं दे रहे हैं. दैट वाई दे आर बेसिकली कीपिंग दी बिल ऑल्सो. कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है, कोई भी बिल जो है वो रिजेक्ट हो जा रहा है. एंड ऑल्सो दोज काइंड ऑफ थिंग्स को लेकर के काफ़ी सारा जो है वो तू तू मैं चल रही थी. सो इट एक्चुअली रीच्ड आउट टू द सुप्रीम कोर्ट द स्टेट. एंड वहाँ पे जो है सुप्रीम कोर्ट ने कहा that the Supreme Court has laid down a law that a governor in case अभी लॉ एक तरीके से उन्होंने कानून ही ला दिया कि भाई अगर जो गवर्नर है that a governor in case he withholds assent to a bill, अगर वो withhold कर लेता है अपना assent तो उसको वो जो bill है उसको state legislature को वापस करना होगा as soon as possible. and along with that उनको अपनी जो reason है वो भी देना पड़ेगा that why all that thing has been डन. ठीक है, तो मैसेज भी जो है उसके साथ में देना पड़ेगा. सो दैट जो लेजिस्लेचर है उनको पता रहे कि क्या क्यों क्यों है ना, किस लिए जो है ये हो रहा है. नेक्स्ट इज इफ असेंबली रीआइट्रेट्स द बिल विद और विदाउट अमेंडमेंट्स. अगर असेंबली जो है वो फिल से जो बिल है वो पास करती है अमेंडमेंट्स के साथ या फिर बिना अमेंडमेंट के, तो गवर्नर के पास किसी भी तरीके की कोई चॉइस नहीं रह जाती है. एंड द गवर्नर हैज नो डिस्क्रिशन ऑल्सो also to withhold the assent and has to give his assent to it. So this is something which is very important which has come up, right? तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जो गवर्नर है उनको क्या करना है कि अगर उन्होंने बिल का बिल से रिलेटेड एसेंट जो है विदहोल्ड किया है, दैट दे आर नॉट एक्चुअली गिविंग एनी काइंड ऑफ एसेंट नहीं दे रहे हैं, उसको रख ले रहे हैं, ऑल दोज काइंड ऑफ थिंग्स आर हैपनिंग. So in that particular case, you are not supposed to keep it with them, with yourself. Please do return it to the state legislature. उनको जो है वो वापस कर दो. फिर जो state legislature फिर से अगर उसको pass कर देते हैं amendments के साथ या फिर बिना amendments के भी, and they are sending you back, you have to give your assent, right? You cannot withhold it anymore. You have to do that.
राइट. तो ये चीज जो है वो यहाँ पर बोली गई है. ना यहाँ पे इसके अलावा ये भी बात बोला गया दैट द सब्सटेंटिव पार्ट ऑफ आर्टिकल 200, बिकॉज आर्टिकल 200 जो है वो गवर्नर के पावर से रिलेटेड है. ठीक है, सो इट एक्चुअली एम्पावर्स द गवर्नर टू विथहोल्ड एसेंट टू द बिल. अगर इस तरीके की कोई चीज हो जाती है तो गवर्नर मस्ट मैंडेटरली फॉलो द कोर्स ऑफ एक्शन विच इज इंडिकेटेड इन द फर्स्ट प्रोविजो ऑफ द कम्युनिकेटिंग द स्टेट लेजिस्लेचर एज सून एज पॉसिबल. सो दैट हैज टू बी डन कि भाई हम जो है किस तरह कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं, व्हाट आर द रीजंस बिहाइंड दैट, दैट इज सपोज टू बी टोल्ड. कन्वे करना जो है वो मैसेज बहुत ज्यादा जरूरी है दैट व्हाई. ओके, अल्टीमेट अथॉरिटी की अगर यहाँ पे बात हो रही है तो यहाँ पे कह रहा है दैट द मैसेज ऑफ द गवर्नर डज नॉट बाइंड द लेजिस्लेचर टू एविडेंट फ्रॉम द यूज ऑफ द एक्सप्रेशन इफ द बिल इज पास्ड अगेन विद और विदाउट एनी काइंड ऑफ अमेंडमेंट्स. तो यहाँ पर जो एक अल्टीमेट पावर वाली बात आ जाती है दैट इज नॉट विद द गवर्नर, दैट एक्चुअली फॉल्स इन ऑन टू द लेजिस्लेचर बिकॉज दोज आर द पीपल हु आर द रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द पीपल. ठीक है, तो वहाँ पे रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, हम लोगों के चुने हुए लोग. अगर वो उस बिल को वापस पास करके भेज रहे हैं तो इट मीन्स हम चाहते हैं. ठीक है, सो दैट इज द रीजन. अब यहाँ पे ये पॉइंट कहा जा रहा है, कोर्ट ने कहा कि जो गवर्नर है हु एक्चुअली चूजेस टू विदहोल्ड अ बिल विदाउट एनीथिंग फर्दर वुड बी एक्टिंग इन कंट्रावेंशन ऑफ दैट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. बिल जो है उन्होंने विदहोल्ड कर लिया, रखा हुआ है एंड किसी ने कोई एक्शन नहीं लिया, तो इसका मतलब आप जो है कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ काम कर रहे हैं. ओके, अब सच अ कोर्स ऑफ एक्शन वुड बी कॉन्ट्ररी टू द फंडामेंटल प्रिंसिपल्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी बेस्ड ऑन द पार्लियामेंट्री पैटर्न ऑफ द गवर्नेंस. सो दिस इज वॉट इज एक्चुअली बींग सेड, यू डू नॉट हैव द वीटो ओवर देयर कि आपका जो फाइनल से विल बी देयर, सो दैट इज नॉट देयर, यू डोंट हैव द फाइनल से. ओके, so this was related to this particular article. now let's move on to the WHO and China thing. so WHO ने जो है China से पूछा है कि भाई जो इतना ज़्यादा illness हो रही है बच्चों में वहाँ पर and pneumonia हो रहा है वहाँ पे बहुत ज़्यादा, what are the reasons behind that? उससे उसके जो है पीछे के reason बताइए कि इस तरीके से क्यों हो रहे हैं. अब हमको जो है China के बारे में information is not readily available like that of India. इंडिया का कुछ भी जो इन्फॉर्मेशन है सारी चीज़ें अवेलेबल रहती हैं. ठीक है, आप सभी आपको जो है वो सारी चीज़ें पता ही हैं राइट. बट चाइना के बारे में इन्फॉर्मेशन मिलना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है. अब यहाँ पे पता चल रहा है कि बहुत सारे बच्चे जो है बीमार पड़ रहे हैं, निमोनिया हो रहा है, लेकिन इसके बारे में जो है एंड द अनडायग्नोस्ड चिल्ड्रन एंड ऑल दीज काइंड ऑफ थिंग्स आर एक्चुअली देयर इन द नॉर्दर्न चाइना. अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दैट, डू लेट अस नो व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दैट. ये सोर्सेज हैं जहाँ से कि हमको ये सारी चीजें पता चल रही हैं. व्हाई WHO इज सो मच कंसर्न ओवर हियर, ऑब्वियस सी बात है कि लोगों की हेल्थ जो है वो यहाँ पे इन्वॉल्व है, बट द थिंग यू कैन रिलेट इट विद दैट ऑफ द COVID-19, क्योंकि COVID-19 में भी इसी तरीके से ऑल ऑफ अ सडन इतने सारे लोगों की डेथ हो रही थी, बीमार पड़ रहे थे, वी वर लाइक कि क्या हो रहा है चाइना में, राइट. इसी तरीके से हम सोच रहे थे ना, फिर वहां फिर पता चला और एकदम से स्प्रेड हो गई पूरी दुनिया में एंड पूरी दुनिया जो है एक स्लो डाउन भी नहीं, वो एकदम रुक गई, कंप्लीटली रुक गई. सो दैट वॉज द थिंग एंड ये दिस इज द थिंग बेसिकली जिसकी वजह से यहाँ पे WHO जो है वो बहुत ज्यादा परेशान है बेसिकली ये हो क्या रहा है. सो वी नीड टू नो अबाउट दिस थिंग. सो अनडायग्नोस्ड निमोनिया इन चिल्ड्रन इन नॉर्दर्न चाइना इज एक्चुअली बींग सीन, सिचुएशन हैज वॉरंटेड क्लोज मॉनिटरिंग हो गई है, बट वर नॉट कन्विंस्ड दैट द रीसेंट स्पाइक इन रेस्पिरेटरी इलनेसेस इन चाइना सिग्नल द स्टार्ट ऑफ अ न्यू ग्लोबल आउटब्रेक, क्योंकि ये रेस्पिरेटरी सिस्टम में जो है वो दिक्कतें क्रिएट कर रही हैं. ओके, तो हो सकता है कि कोई नया आउटब्रेक हो सकता है एंड दैट टू द ग्लोबल थिंग कुड एक्चुअली हैपन. सो सस्पेंस मतलब काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे आ रहा है, द काइंड ऑफ कन्फ्यूजन इज वेरी मच ओवर हियर. सो दैट्स द पॉइंट. यहाँ पे कह रहे हैं WHO ने कहा है दैट इट इज़ अनक्लियर इफ दीज आर एसोसिएटेड विद द ओवरऑल इंक्रीज इन रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन प्रीवियसली विच हैज बीन रिपोर्टेड बाई द चाइनीज अथॉरिटीज. सो कम्प्लीट इन्फॉर्मेशन इज नॉट देयर, इसमें जो है और इन्फॉर्मेशन लेने की जरूरत है. दिस थोड़ा सा सस्पेंस वाला चीज चल रहा है विद द चाइना ओवर हियर. सो दिस इज रिलेटेड टू दिस पर्टिकुलर आर्टिकल. नाउ लेट्स मूव ऑन टू द रेयर मेटल विच हैज बीन फाउंड ओवर देयर इन द सतलज सैंड एंड ये इसका जो नाम है दैट इज द टैंटलम. टैंटलम मिला है, ये मिला है सतलज नदी जो है सतलज रिवर, ठीक है,
सतलज रिवर एंड कहाँ पे? पंजाब में. ठीक है, दिस पंजाब में इट हैज बीन फाउंड एंड दिस इज वेरी मच प्रेशियस और यू कैन से वेरी रेयर मेटल विच हैज बीन फाउंड ओवर देयर. एंड इसके मिलने की खुशी, सैंड में मिला है इसका, जो सैंड में मिला है. अब इसको मिलने की इतनी ज्यादा खुशी क्यों है? द रीजन बिहाइंड इज दैट द बेनिफिट्स ऑफ दिस थिंग. द बेनिफिट्स क्या है इसका? इलेक्ट्रॉनिक्स में यूसेज जो होता है, दैट इज द पॉइंट ओवर हियर. ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक्स में जो यूसेज है, दैट इज द पॉइंट. ओके, सो इसी वजह से इसका जो मिलना बहुत ज़्यादा जो है वो इम्पोर्टेंट हो गया है, बहुत ही ज़्यादा खुशी वाली बात है, नॉट ओनली फॉर पंजाब बट ऑल्सो फॉर इंडिया. वी कैन एक्सपोर्ट ऑल्सो एंड उसके साथ साथ वी आर ट्राइंग टू मेक एवरीथिंग इन इंडिया. मेक इन इंडिया के कॉन्सेप्ट को बहुत ज़्यादा जो है वो हवा दे रहे हैं, राइट? सो दिस इज द रीज़न वाई अगर ये जो चीज़ है उसको हम प्रॉपर तरीके से यूज कर पाए तो मेक इन इंडिया का जो हमारा सपना है दैट वुड बी वेरी मच सक्सेसफुल. अब ये हमको मिला कैसे है? दिस हैज बीन बिकॉज ऑफ द आईआईटी स्टूडेंट्स. आईआईटी रोपड़ के जो स्टूडेंट्स हैं उनको ये रेयर मटेरियल जो है वो वहां पर मिली है. ठीक है, लेट्स नो मोर अबाउट दिस थिंग. सो टैंटलम हैज बीन फाउंड इन द सतलज रिवर सैंड इन पंजाब मिला है एंड ये जो पूरी टीम थी वो डॉक्टर रेशमी सेबास्टियन जो है इनके अंडर ये पूरी टीम थी बच्चों की आईआईटी रोपड़. मेटल जो है ये काफी ज्यादा यूज होता है इलेक्ट्रॉनिक्स में और सेमीकंडक्टर्स में. अभी मेटल के बारे में जो सारा इन्फॉर्मेशन आई एम गोइंग टू टेल यू दिस इज रियली वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन इट कम्स टू द प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव. ठीक है, प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. टैंटलम जो है वो एक रेयर मेटल है जिसका नंबर 73 है एंड द नंबर ऑफ प्रोटॉन्स विच इज फाउंड इन वन एटम ऑफ द एलिमेंट दैट इज द वन. इसका जो कलर है एज यू कैन सी ओवर हियर इट इज ग्रे इन कलर. ठीक है, शाइनिंग है, ग्रे कलर है, हेवी है, इट इज वेरी हार्ड एंड ये करोजन रेजिस्टेंट मेटल है. करोजन रेजिस्टेंट है मतलब इसके ऊपर जैसे लोहे में लोहा जो है आयन जो है वो करोड़ हो जाता है तो वैसा नहीं है. ये जैसे ही ऑक्सीजन के कॉन्टेक्ट में आ जाता है तो ये ऑक्साइड लेयर अपने ऊपर फॉर्म कर लेता है विच इज वेरी डिफिकल्ट टू रिमूव. ठीक है, जो कि बहुत ज्यादा डिफिकल्ट है रिमूव करने के लिए एंड इवन व्हेन इट इंटरैक्ट विद द स्ट्रॉन्ग एंड हॉट एसिड एनवायरमेंट्स देन आल्सो इट बिकम्स रियली वेरी डिफिकल्ट टू रिमूव दैट ऑक्साइड जो टैंटलम जो है अपने ऊपर फॉर्म कर लेता है. तो ये एक बहुत ही पॉजिटिव चीज है कि रस्टिंग मतलब एक करोड़ होकर के खराब नहीं होगा. दैट्स द थिंग, वो एक तरीके से अपना एक ऐसा कवर बना लेता है जिसकी वजह से इट कुड नॉट बी फिनिश्ड ऑफ, राइट? अगर टैंटलम जो है वो प्योर है एकदम देन इट इज डक्टाइल. इट मीन्स दैट इट इज मैलेबल. इट कुड बी एक्चुअली स्ट्रेच, उसको बेंड कर सकते हैं कुछ भी जो है शेप में हम कर सकते हैं. इट मीन्स इसको जो है थिन वायर के शेप में या फिर थ्रेड में जो है हम इसको बना सकते हैं एंड इट इज ऑलमोस्ट कंप्लीटली इम्यून टू केमिकल अटैक एट द टेम्परेचर्स बिलो 150 डिग्री सेल्सियस एंड इज अटैक्ड ओनली बाय द हाइड्रोफ्लोरिक एसिड एसिडिक सॉल्यूशंस कंटेनिंग द फ्लोराइड आयन एंड फ्री ऑफ द सल्फर ट्राइऑक्साइड. मतलब यही कुछ जो है वो इसके लिए खतरे की घंटी है, अदरवाइज एवरीथिंग इज रियली वेरी गुड व्हेन इट कम्स टू द टैंटलम. टैंटलम जो है इट हैज एक्सट्रीमली हाई मेल्टिंग पॉइंट एक्सीडेड ओनली बाई द टंगस्टन एंड दैट ऑफ द रेनियम. इन दोनों के अलावा सिर्फ टैंटलम है जिसकी बहुत ही ज्यादा हाई मेल्टिंग पॉइंट है, द पॉइंट वेयर इट एक्चुअली मेल्ट्स. डिस्कवरी की बात करें तो इसको सबसे पहले जो है 1802 में इसको डिस्कवर किया गया था और उस टाइम ऐसा लगा कि ये शायद नायोबियम है जो कि अगेन एक केमिकल ही एक एलिमेंट है जो कि काफी सिमिलर है रिलेटेड टू द टैंटलम. बट लेटर ऑन इट गॉट टू नो दैट वी गॉट टू नो दैट कि ऐसा कुछ नहीं है. 1866 में जीन चार्ल्स गैलिसार्ड दे मैरिगनाक जो है वो एक स्विस केमिस्ट है, उन्होंने बोला कि नहीं भाई ये तो जो है ऐसा कुछ नहीं है, ये दिस इज अ डिफरेंट मेटल. अब इसका नाम का अगर हम बोले तो इसका जो नेम है दिस एक्चुअली डिराइव्स फ्रॉम द ग्रीक माइथोलॉजी. ठीक है, ग्रीक माइथोलॉजिकल फिगर जो है टैंटलस, वहीं से ही जो है ये टैंटलम नेम आया है. द टैंटलस माइथोलॉजिकल दिस पर्टिकुलर फिगर इज रिच बट विकेट किंग ऑफ अ टाउन अबव माउंट साइप्लस सी पाइलस इन एंटोलियो एनाटोलिया
हमको इतना ज़्यादा जो है डिटेल में इनके बारे में जानने की ज़रूरत नहीं है। अब यूसेज में जैसे कि हमने स्टार्टिंग में ही देखा, इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में इसका काफ़ी ज़्यादा यूसेज है। कैपेसिटर्स मेड फ्रॉम टैंटलम आर केपेबल ऑफ स्टोरिंग मोर इलेक्ट्रिसिटी इन स्मॉलर साइजेस विदाउट मच लीकेज कंपेयर टू एनी अदर टाइप ऑफ द कैपेसिटर। दिस इज अ वेरी रेयर मेटल एंड इट इज ऑल्सो यूज फॉर द कॉम्पोनेंट्स इन ऑर्डर टू मेक द कॉम्पोनेंट्स फॉर केमिकल प्लांट्स। ठीक है, तो इनका यूसेज जो है सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक्स में ही नहीं है, केमिकल प्लांट्स के लिए भी है, न्यूक्लियर प्लांट्स, पावर प्लांट्स के लिए भी है, एरोप्लेन्स और मिसाइल्स के लिए भी है। तो दिस इज रियली वेरी ह्यूज, वेरी वेरी ह्यूज डिस्कवरी फॉर अस। दिस इज रियली वेरी गुड डिस्कवरी फॉर अस। हम इन सभी चीज़ों की जो है बनाना वी कैन मेक ओवर हियर इन इंडिया। टैंटलम इट एक्चुअली डज नॉट रिएक्ट विद बॉडीली फ्लूइड्स एंड इज यूज टू मेक सर्जिकल इक्विपमेंट एंड इम्प्लांट्स लाइक दैट ऑफ द आर्टिफिशियल जॉइंट्स एंड आर्टिफिशियल जॉइंट्स कुड ऑल्सो बी डन। तो सर्जिकल इक्विपमेंट्स और इम्प्लांट्स जो है उसको बनाने में भी ये यूजफुल है। इसके अलावा वेर इट कम्स टू द कॉम्पोजिट ऑफ टैंटलम कार्बाइड दैट इज स्टैक एंड ग्रेफाइट इज वन ऑफ द हार्डेस्ट मटेरियल्स नोन and is used on the cutting edges of high speed machine tools. Cutting it means the new high tech tools and all. So this was all related to tantalum. That is very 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 important topic. Now the next, the editorial which we are going to do is really very interesting and important one. And ये जो editorial है ये नलिनी सिंह, I don't know आप में से कितने लोग जो है इनको जानते हैं। डीडी पे, डीडी नेशनल चैनल पे आंखों देखी आ रहा करता था हम जब बहुत छोटे थे, तब की आंखों देखी में न्यूज़ जो है ये बोला करती थी। तो इनको इतने दिनों बाद देख करके इट फेल्ट रियली वेरी गुड। सो इन्होंने लिखा है जापान से कंपेयर किया है विद दैट ऑफ इंडिया, राइट। सो अ $5 trillion इकोनॉमी बट फॉर होम। So it is actually talking about, here the author is actually talking about the different kind of this programs, the acts, the schemes, the economy and the social things also. And कहीं ना कहीं ये पूरा का पूरा अगर मुझे editorial का सार आपको अगर देना हो तो ये कहीं ना कहीं यहाँ पर ये point रखा जा रहा है कि इस economy में better करने की होड़ में, in order to live a very luxurious, very you know high class kind of life, इस पर्टिकुलर सी, इस पूरे के पूरे चीज में हम कहीं ना कहीं जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज खोते जा रहे हैं एंड दैट इज द फैमिली। आगे बढ़ने की होड़ में जो है हम पीछे ये अपनी फैमिली जो है उसी चीज को छोड़ दे रहे हैं। यहाँ पे इन्होंने जापान के साथ कंपेयर किया है और इन्होंने कुछ टर्म्स दिए हुए हैं, हिकी, कोमोरी एंड कोडोकुशी। ठीक है, अब यहाँ पे हिकिकोमोरी में इन्होंने कहा कि लगभग 15 लाख जापानीज हैं जिन्होंने अपना घर जो है वो छोड़ा ही नहीं है, वो घर से बाहर निकले ही नहीं है। 15 लाख ऐसे लोग हैं फॉर इयर्स। इमेजिन दिस ह्यूज नंबर, 15 लाख लोग घर से बाहर ही नहीं गए, सालों सालों हो गए हैं। एंड दिस इज अ काइंड ऑफ सोशल विड्रॉल जो कि वहां पे देखने के लिए मिल रहा है एंड इसी को ही टर्म दिया गया है वहां की लैंग्वेज में हिकिकोमोरी। ठीक है, हिकिकोमोरी। बहुत सारे जो ओल्ड पेरेंट्स हैं दे रेंट एक्ट्रेसेस, वो जो है जो बूढ़े पेरेंट्स है, दिस इज कितनी बड़ी विडंबना है कि जो पेरेंट्स है ओल्ड एज पेरेंट्स वो लोगों को हायर करते हैं ताकि वो घर आए और उनको मम्मा पापा जो है मॉम डैड बोले कि कोई मतलब मेरे को मम्मी पापा बोले, उस चीज के लिए वो उनको हायर करते हैं। ये दिस इज एक्चुअली इज बींग डन एंड एवरी डे दिस इज, आई वॉज शॉक्ड टू रीड दिस थिंग कि हर दिन जो है छोटे छोटे बहुत सारे अपार्टमेंट्स हैं, इसमें से बहुत सारे ऐसे अपार्टमेंट्स हैं जहां से कि डेड बॉडीज मिलती हैं ओल्ड लोगों की, जिनको कि वहां पे मरे हुए बहुत दिन हो गए होते हैं। इमेजिन। सो इसी को ही यहाँ पे इन्होंने टर्म दिया हुआ है, दैट इज द कोडोकुशी। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल। वन इज द हिकिकोमोरी एंड द अनदर वन इज द कोडोकुशी। एंड ये जो कोडोकुशी का मतलब ये होता है कि लोनली डेथ, कोई है नहीं आपके पास, पता ही नहीं है कि आपकी डेथ कैसे हो गई, आप तड़प के मरे हो, क्या हुआ है, नोबडी नोज, यू जस्ट डाइड ओवर देयर, किसी को पता ही नहीं है। अब कैसे पता चलेगा, सालों सालों जो लोग हैं, आप देखो 15 लाख से ज्यादा, मतलब लगभग 15 लाख लोग हैं जो कि अपने घर में बंद पड़े हुए हैं कई सालों से,
कई सालों से. तो अभी उस बंद कमरे में कौन है, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, जी इट इज द पर्सन इज अलाइव और नॉट, हु नोज, नोबडी नोज दैट, राइट. सो दैट इज द थिंग, दैट इज द पॉइंट ओवर हियर, कि अगर उनकी डेथ हो भी जाती है तो किसी को पता नहीं चलता है एंड द फैमिली बॉन्डिंग इज नॉट देयर, तो नो वन इज एक्चुअली विजिटिंग. द टोल ओवर हियर ऑन द फैमिली, द सोसाइटल बॉन्डिंग, द इमोशनल बॉन्डिंग, ये किसकी वजह से है, दैट इज बिकॉज ऑफ द इकॉनमी. इकॉनमी को आगे बढ़ाने के चक्कर में कहीं ना कहीं जो है हम यहाँ पर लैक कर रहे हैं एंड दैट इज वाई द आर्टिकल सेज फॉर हूम, बट फॉर हूम इट इज एक्चुअली बींग डन, राइट. क्योंकि अब जो है एवरी वन नीड्स टू वॉन्ट्स टू हैव वेरी लग्जरियस लाइफ. अब ये लग्जरियस लाइफ होने के चक्कर में लोग क्या कर रहे हैं कि पैसे कमाए जा रहे हैं बट द टाइम फॉर द फैमिली इज नॉट देयर. सो दैट इज द पॉइंट विच इज एक्चुअली बींग पॉइंटेड आउट ओवर हियर. सो फॉर 40 years जापान, जो 40 साल तक जापान जो है वो वर्ल्ड की सेकेंड हाइएस्ट इकॉनमी थी, बट लेटर ऑन इट स्लिप्ड टू थर्ड हाइएस्ट इकॉनमी, जो कि अभी भी है, एंड थर्ड लार्जेस्ट इकॉनमी इवन नाउ. तो ये 2008 में इस तरीके की चीज हुई थी. जापान्स पॉपुलेशन स्टार्टेड स्पेंडिंग लेस, एक्सपोर्ट्स श्रैंक, खर्चा कम करने लगे, एक्सपोर्ट्स जो है वो कम होने लगे, गवर्नमेंट इंसेंटिव्स ऑल्सो ड्राइड अप. लेकिन वहीं पे ही चाइना की अगर हम बात करें तो चाइना जो है वो उसकी मैन्युफैक्चरिंग एकदम बूम कर गई एंड उन्होंने जापान की जगह ले ली पूरे वर्ल्ड की इकॉनमी में, राइट, एंड बिकम द वर्ल्ड सेकेंड लार्जेस्ट इकॉनमी बाई GDP. दे डिड दिस थिंग एक्चुअली हैपेंड ओवर हियर. जापान के साथ भी इनका जो ट्रेडिंग है दैट इज रियली वेरी गुड, इवन दो दे डोंट वॉन्ट टू, बट स्टिल यहाँ पे इनकी इकॉनमी जो है वो काफी, इनका जो एक्सपोर्ट है विद दैट ऑफ मतलब चाइना का जो चाइना जो है वो जापान का लार्जेस्ट ट्रेडिंग पार्टनर है. तो यहाँ पर भी चाइना इज एक्चुअली डूइंग रियली वेरी वेल एंड विच एक्चुअली प्रूव्स दैट इन द वर्ल्ड पॉलिटिकल इकोनॉमी इट पेज टू एम्ब्रेस योर मेन कॉम्पिटिटर इवन इफ यू आर विश्व गुरु, दैट इज अस ओनली. तो ये एक तरीके से जापान जो है इस चीज को भले ही लेकर के चल रहा है बट द स्टिल थर्ड इकोनॉमी पूरे वर्ल्ड में इतनी अच्छी, इतनी बेटर होना इज अ समथिंग विच इज एक्चुअली लैकिंग ओवर हियर, राइट. मतलब नॉट बैड ओवर हियर, सॉरी, इट इज नॉट बैड ओवर हियर, राइट. अब जैसे जो है एज द हाई वैल्यू इंडस्ट्रियल इकोनॉमी टुक सेंटर स्टेज, हाई वैल्यू इंडस्ट्रियल इकोनॉमी टुक सेंटर स्टेज, द स्ट्रेंथ ऑफ पर्सनल एंड प्रोफेशनल रिलेशनशिप्स विद गॉड एंड द मल्टी जनरेशनल फैमिली एंड सोशल स्ट्रक्चर बिकेम एटमाइज्ड. न्यूक्लियर फैमिली का फंडा जो है वो बहुत ज्यादा, अभी के टाइम में क्या हो रहा है, ज्वाइंट फैमिली पीपल डोंट लाइक. अभी धीरे धीरे जो फैमिली है वो श्रिंक होती जा रही है एंड श्रिंक होने के बाद अभी मम्मी पापा बच्चे, ठीक है, उसके बाद टाइम ऐसा रहा है कि बच्चे भी जो छोड़ के चले जा रहे हैं फर्दर श्रिंक हो गया. नाउ ओनली द पेरेंट्स आर देयर एंड बच्चे आर बच्चा चिल्ड्रन दे आर ऑल्सो गॉन, बच्चे भी जो है वो अलग रह रहे हैं. अब किसके साथ क्या हो रहा है, कहाँ हो रहा है, क्यों है, क्या नहीं है, एंड ऑल नोबडी नोज, इवन दे डोंट नो बिकॉज द प्रॉपर कम्युनिकेशन इज इवन नॉट देयर, right, proper guidance won't be there because the children are also not listening. So this is really very huge problem over here which Nalini ma'am has pointed out. Workers moved from the countryside and satellite towns to cities expecting salary man jobs, but many discovered that they were not trained for the technological tsunami sweeping the high growth sector. तो सैलरी मैन जॉब तो चाहिए उनको, सैलरीड जॉब तो चाहिए, बट द पॉइंट इज दैट टेक्नोलॉजी जिस तरीके से एकदम से सारी चीज़ों को कवर करती जा रही है, उनका प्लेस लेती जा रही है, वैसे वैसे दे आर नॉट एबल टू कोप अप विद दिस थिंग कि अब क्या किया जाए. डीप डिवाइड में इन्होंने कहा है दैट अभी के टाइम में इंडियन गवर्नमेंट की अगर बात करें तो ये कहते हैं कि हम country is on the cusp of this economic tsunami basically, and how does the sprint of target $5 trillion bode for the citizens ke liye jo $5 trillion ki economy hum banenge lekin citizens ke liye yahan par kya hai, especially when it comes to the 80 crore people jo ki free ration ke upar dependent hai and they will be even in 2028 also. This is what she is saying. Then what is there? So India's economic growth pivots on capital, productivity and labor. Data show that for over 4/5 of the Indians, the $5 trillion economy is a bridge too far.
5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी जो है, ये जो ब्रिज है वो बहुत दूर की बात हम एक्चुअली कर रहे हैं। हमारा तो 80 करोड़ लोग हैं हमारे देश में जो कि अभी भी फ्री राशन पे जो है वो डिपेंडेंट है। अगर यहाँ पे 2021 की को कंसीडर करने के लिए कहा है कि 1% ऑफ द पॉपुलेशन जो थी वो नेशन की 41% वेल्थ जो है वो अपने पास होल्ड कर रही थी, वहीं पे ही जो 50% है वो 3% वेल्थ जो है वो अपने अंदर रख रहे थे। तो मैक्सिमम इट मीन्स 1% मैक्सिमम वेल्थ जो है वो सिर्फ 1% लोगों के साथ पास है। तो वॉट अबाउट द अदर पीपल, ये 3% बाकी जो है वो 50% लोग है, 3% भी कोई बहुत बड़ा अमाउंट नहीं है, बट वॉट अबाउट द अदर वन, सो दे आर रियली वेरी पुअर, एक्सट्रीमली पुअर। इट मीन्स नाउ द डैश टुवर्ड्स अ 5 ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमिक ट्रॉफी लाइज इन द ग्रुप ऑफ द रेस्क्यू रिच पावर ब्रोकर्स हु विल सीज द इनिशिएटिव। नाउ ओवर हियर इट इज बीइंग सेड दैट द 64% ऑफ द टोटल गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स दैट इज द GST इट एक्चुअली केम फ्रॉम द बॉटम ऑफ 50% ऑफ द पॉपुलेशन एंड द टॉप 10% कॉन्ट्रीब्यूटेड 3% ऑफ द GST। इट मीन्स हमेशा कहते हैं कि मार जो है ना वो टैक्स की हमेशा मिडिल इनकम लोगों की जो है उन्हीं के ऊपर ही पड़ती है। तो उसका सच्चाई आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो टॉप 10% है ठीक है वो सिर्फ 3% ही दे रहे हैं, लेकिन 50% जनता जो है वो कितना, बाकी जो है वो एक्चुअली 50% जनता से, मतलब 64% 50% जनता से आ रही है, बाकी 3% जो है वो 10% ही लोगों में से मिल रहा है। सो दिस इज अ ह्यूज डिवाइड एक्चुअली, सो दैट इज व्हाट द सबटाइटल इज ऑल्सो देयर, दैट अ डीप डिवाइड, डीप डिवाइड रिच एंड पुअर में। पैसा सबसे ज्यादा 1% लोग कमा रहे हैं, टैक्स जो बेचारे मिडिल, हम लोग जैसे मिडिल इनकम लोग हैं उन लोगों को जो है वो मिल, वो मिडिल क्लास लोग हैं वो जो है वो सबसे ज्यादा टैक्स पे कर रहे हैं, बट वो 1% कोई खास टैक्स नहीं पे कर रहे हैं। तो हु इज सफरिंग ओवर हियर, दो अस एंड द पुअर पीपल, दे आर द वन हु आर सफरिंग। प्रोडक्टिविटी इज जस्ट बिगनिंग टू गेट अ बूस्ट थ्रू द क्रिएशन ऑफ डिजिटल एंड फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर and the government is very much aware that the rich are moving into the pole position to deliver their 5 trillion dollars target just before 2029 general election. They will be doing that. This is the kind of speculation which is actually being made. Now iske baad ye kya ja raha hai that this will bolster upscale India's influence and power abroad and that of the prime minister's primacy over there in the world. तो जो रिच क्लास के लोग हैं और हमारी कंट्री के लिए वर्ल्ड में जो पोजीशन है दैट इज गोइंग टू बी रियली वेरी गुड, बट फॉर ऑन द कॉस्ट ऑफ होम, सो दैट्स द पॉइंट ओवर हियर। इसके अलावा जो डिजिटल इकोनॉमी, फिनटेक हो गया, एनर्जी ट्रांजिशन, क्लाइमेट चेंज, बहुत सारे पॉइंट्स हैं, मेक इन इंडिया हो गया, स्टार्टअप हो गया, यहाँ पे इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी का एक्ट कोड हो गया, ये सारी चीज़ें तो हैं, लेकिन ये सभी चीज़ें इट इज़ बींग डन ऑन द बेसिस ऑफ द इंक्लूसिव ग्रोथ। राइट नाउ अब यहाँ पे हम कह रहे हैं कि हम जो है 5 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बन जाएंगे, बट द थिंग इज ओवर हियर हाउ, हाउ द पॉइंट इज हाउ। अब यहाँ पे अगर हम अपना पर कैपिटा इनकम की बात करें ठीक है, पर कैपिटा इनकम की बात करें तो 194 कंट्रीज में इंडिया जो है वो 149 रैंक पर है। इसको याद करना बड़ा आसान है, 149 तो 49 एंड 94 यू कैन डू दैट ठीक है। तो हम जो है वो कहाँ पे, यहाँ पर लाइक करते हैं और हमारा पर कैपिटा इनकम क्या है, 2400 डॉलर्स, दिस मच ओनली ठीक है। वही ये 22 के बारे में बोल रहा है, वहीं पे ही अगर आप वहाँ जापानीज की बात करो तो 34K डॉलर्स इज देयर, चाइनीज 13,000 डॉलर्स आर देयर, सो दे आर वे अहेड ऑफ अस, हमसे बहुत बहुत ज़्यादा जो है वो आगे हैं। And when it comes to the what is the India's per capita income projected, जब हम 5 ट्रिलियन डॉलर्स जो है वो अचीव कर लेंगे तो हमारी पर कैपिटा इनकम जो है वो कितनी होगी, तो इस चीज़ को लेकर के किसी भी तरीके कोई डेटा नहीं है, बस टारगेट है 5 ट्रिलियन डॉलर जो है हमको बन जाना है, बट फॉर हूम अगेन द सेम क्वेश्चन। ओके सो दिस इज व्हाट इज एक्चुअली बीइंग सेड, अगर वहीं पे ही हम वर्ल्ड इकोनॉमिक्स के द्वारा जो जनरेट करी जाती है इनइक्वालिटी इंडेक्स के हिसाब से देखें
तो यहाँ पे जो चाइना और जापान का जो है इट इज मोर देन दैट ऑफ 50 व्हेन इट कम्स टू अ हाई वैल्यू इंडिकेटेड इंडिकेट्स एन इगालिटेरियन सोसाइटी. हाई वैल्यू मीन्स द इगालिटेरियन सोसाइटी इज देयर. जापान का एंड चाइना का 50 है, वहीं पे ही अगर इंडिया का देखे तो इट्स ओनली 21.9. सो इट मीन्स देयर इज नॉट मच ऑफ दैट ऑफ द इक्वालिटी थिंग ओवर हियर. मोस्ट ऑफ द पॉपुलेशन स्टिल रिमेन्स मरूनड इन द स्लो जीन्स सॉरी स्लो लेन्स ऑफ एन ओल्डर इंडिया वॉचिंग द न्यू कारवां स्टॉर्म पास्ट. सो दिस वॉज रिलेटेड टू दिस पर्टिकुलर आर्टिकल. दिस वॉज रियली वेरी इंटरेस्टिंग, वेरी इंपॉर्टेंट आर्टिकल. $5 ट्रिलियन इकॉनमी बट फॉर होम, रियली वेरी इंप्रेसिव एंड इंपॉर्टेंट आर्टिकल. ऑल ऑफ यू मस्ट हैव दिस आर्टिकल विद यू. आई होप यू पीपल एंजॉय इट. सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो. बाय बाय, टेक केयर एंड हैव अ ग्रेट टाइम. गुड नाइट. जय हिंद.